एक नंबर की क्वालिटी की कबूतरी है, अनारी कबूतरी। काफ़ी भाइयों को अनारे कबूतरों का शौक़ रहता है कि भाई अच्छे कबूतर चाहिए, तो ये देख लो भाई। अभी दिखाता हूँ भाई आपको इस कबूतरी की बैठक। ये रही मादिन भाई, देख लो एक नंबर की क्वालिटी की मादिन है, ब्रीडर कबूतरी है बिल्कुल भाई, अंडे बच्चे करती हुई और इंदल मद्रासन भाई, एक नंबर की क्वालिटी में बैठक खड़ान हर चीज़ से परफेक्ट माशाल्लाह। ये देख लो भाई, कल्दूमी अनारी कबूतरी है, एक नंबर की क्वालिटी में अल्हम्दुलिल्लाह। कबूतरी देख लो। ठीक है भाई, जिस किसी भाई को चाहिए वो कर सकता है हमारे नंबर पर कॉन्टैक्ट 99 99 30 11 50 99 99 30 11 150।